हेलो ब्यूटीफुल मदर्स, आज मैं आपके लिए फिर से एक नया वीडियो लाई हूँ और इस वीडियो में मैं आपका सॉल्यूशन दूंगी कि अगर आपके बच्चे को कोल्ड हो गया है, फीवर हो गया है, तो आपको उसको विदाउट मेडिसिन कैसे ठीक करना है। तो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट, अगर आपके बच्चे को कोल्ड हो गया है तो आप अपने बच्चे को सिंपल दूध ना दें, उसमें अदरक और तुलसी की पत्ता और लौंग उसको पका के दे दीजिए। उसमें थोड़ा सा चुटकी भर हल्दी भी डाल दीजिए, तो आपका तैयार हो जाएगा गोल्डन मिल्क। इसको आप बच्चे को पिलाएंगे तो आपके बच्चे का फीवर हो या फिर कोल्ड हो इजीली छूमंतर हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप है लहसुन। लहसुन, अगर आप लहसुन को कट करिए और तवे पे हल्का सा फ्राई कीजिए और अपने बच्चे को खिला दीजिए। जो इससे क्या होगा, आपको इंटरनली आपके बच्चे में गर्माहट होगी और जो कोल्ड है वो ख़त्म हो जाएगा। नेक्स्ट है जादू की छड़ी, यस, शीरा। मेरे लिए तो जादू की छड़ी है, बिकॉज जब मेरी बेटी को कोल्ड होता है मैं उसको एक टाइम शीरा बना के देती हूँ, नेक्स्ट डे तक छू हो जाता है मेरी बेटी का कोल्ड। तो शीरा बनाने के लिए मैं आपको बताती हूँ। थोड़ा सा घी लेना है, देसी घी, उसमें बेसन डालना है थोड़ा सा और सौंठ डालनी है, बादाम कद्दूकस करके डालना है और थोड़ी सी हल्दी डालनी है। अब जिस तरीके से आप बेसन भूनते हैं बेसन का हलवा बनाने के लिए, उसी तरीके से उसको भूनिएगा। अब उसमें पानी की जगह दूध डाल दीजिए और बच्चे के हिसाब से थोड़ी सी शुगर डाल देना। अगर आपका बच्चा खा सकता है तो, अगर आपको नहीं देना है शुगर तो अवॉइड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है, अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है और उसको मेडिसिन नहीं देना चाहते हैं, उसको फीवर हो गया है या कोल्ड हो गया है, अगर आपके बच्चे को कोल्ड हो गया है तो क्या करेंगे, जायफल होता है ना, उसको कद्दूकस कर, एक जायफल आता है छोटा सा आता है, उसको कद्दूकस कीजिए और अपने बच्चे को खिला दीजिए। अगर आपके पास जायफल नहीं है तो बादाम को कद्दूकस करके और उसमें थोड़ा सा दूध डाल के, मदर मिल्क हो तो वेल एंड गुड है, वरना आपको नॉर्मल दूध भी डाल सकते हैं और बच्चे को खिला दीजिए। अगर बहुत छोटा बच्चा है तो उसके लिए ये चीज़ें बहुत ज़्यादा जादू वाली छड़ी है। नेक्स्ट है, अगर आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा कोल्ड हो रहा है, काम नहीं हो रहा है, वो ठीक नहीं हो रहा, तो क्या करना है, आपको गार्लिक लेना है, सिर्फ उसमें एक कली निकालनी है गार्लिक की और उसको पील ऑफ कीजिए, उसको किसी धागे में पिरो के बच्चे के गले में बांध दीजिए। इससे क्या होगा, बच्चे उसमें गार्लिक की जो गर्माहट है वो छाती में जाएगी बच्चे के और इंटरनली बच्चे को गर्माहट मिलेगी और बच्चा ठीक हो जाएगा। अगर आपके बच्चे को कोल्ड है या फिर ये कोई भी दिक्कत आ रही हो, ये सारी टिप्स करेंगे तो आपका बच्चा विदाउट मेडिसिन ठीक हो जाएगा। और हाँ, एक चीज़ और, अगर आपके बच्चे के गले में खांसी है, खराश है, तो आप अदरक को कद्दूकस कीजिए और उसमें रस निकालिए, थोड़ा सा शहद मिलाना है और बच्चे को टाइम टाइम पे थोड़ी थोड़ी में चटाते रहिए। इससे भी आपके बच्चे की खांसी हो गई, कफ हो गया, वो छूमंतर हो जाएगा। और खांसी के लिए एक चीज़ और है, हल्दी को गरम तवे पे हल्का सा भूनिए और उसको थोड़ा थोड़ा बच्चे को चटाते रहिए। इससे आप देखेंगे कि बच्चे की खांसी कब छू हो जाएगी, आपको पता भी नहीं पड़ेगा। थैंक यू सो मच, आई होप सो यू लाइक माई वीडियो। प्लीज़ शेयर कीजिए और कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट में डालिए, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के दूंगी आपको। एंड माय नेम इज़ कंचन शर्मा। थैंक यू।